झगड़ो उसको अंदर से तेजी के साथ और आग लगाओ उसके अंदर से, लगाओ पूरी ताकत जोर से क्या करूं, पूरा जला दूं? हाँ, कहां से आया था? शमशान से, कब्रस्तान से? हाँ, कहां से? जोर से कहां से और जोर से आवाज लगा और जोर से बुलाओ, जंजीरा लेके आओ और उसको बंद के डालो, 2 मिनट दरवाजा खोल के पकड़, जोर से पूरी ताकत लगा और जोर से लाओ बाहर से जंजीरा और बंद के डालो उसको, उसके अंदर तेजी से आग लगाओ पूरी ताकत कितनी है तो जोर से, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम लगा पूरी ताकत जोर से कितने तो झगड़ो उसको और तेज के साथ में, जाने दे जोर से पूरी ताकत लगा, चलाओ उसको तेज से अंदर से, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम या अय्युहल أعوذ دعالي رطل القرآن ترطل إنا سعرك خذ سخيل إن ناشئة الليل يشد وتمعب القيل إنا لك في النهار صباحا تبيل واذكر اسم ربك وتبطل إليه تبطل رب المشرق والمغرب لا إله إلا الله تجده وكيل واضبر على ما يقولون بهذه يومات جميل وظهرني والمغصبين ولكن مدمد مقليل إنا لدينا انكاد مجمد وصد وعصابا مجرور وغريب يوم طار جفل الجبال كانت تقف معيل إنا رسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما رسلنا إلى فرعون الرسول فعاد فرعون الرسول فأخذناكم وفينا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجل البيت كان وده مفعول إن هذه تذكرة إن هذه تذكرة فمش يتخذ الله بسبيله إن ربك يعلم أنك تخمط من سلسل بني إسفا والصود ثم الطائفة من الذين معك والله النار والله النحار أجمل لتصفى قبلكم فأخر ما ديث من أخبر الصلاة وآتوا الزكاة وأخرجوا الله قرضا حسنا وما
تقدم جنكم من خير تجد عند الله خيرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم جلاؤ اس کے اندر تیزی سے آگ لگاؤ کاٹ لوں تیرے دونوں ہاتھوں سب کاٹ کے باہر ٹانگ دوں کیا دو ٹکڑے کر کے باہر ٹانگ دوں کیا چھوڑ دوں گا زور سے کہاں سے پکڑا تھا اس کو کہاں سے پکڑا تھا کہاں ملا تجھے کہاں ملا تھا تو شمشان سے قبرستان سے کدھر سے آیا تھا کدھر سے کدھر سے آیا تھا کہاں سے زور سے زور سے بول حیدرآباد کے قبرستان سے آیا کتنا ٹائم ہوا اس کے آنکھ پہ آ کے کتنا وقت ہوا کتنے سال یہ میری آواز سن رہا تھا بیٹھ کے ہاں قبرستان میں کیا آواز لگا رہا تھا تو اس کو مار دوں گا اور ساتھ میں لے جانے کا تھا ابھی تک کتنے انسانوں کو مارا ہاں یہ پہلا تھا کیا اچھا مارنے والا کیسا ہے کون سے طریقے سے کون سے طریقے سے کون سے طریقے سے مارنے والا کیسا مارنے والا زور سے پیٹ میں اچھا اس کے پیٹ میں بیماری ڈال کے بیماری ڈال کے ٹپکا دینے والا تھا وار شیطان میٹھا میٹھا کیا میٹھا اچھا میٹھے میں کھلا والا ہے کون سا میٹھا تھا وہ کون سا میٹھا دوا ڈالے میٹھے میں ملا کے ادھر کیمرہ ہاں میٹھے میں ملا کے دوا ڈالے کون سا میٹھا تھا وہ کس چیز کا میٹھا تھا وہ دوا تھا روے میں ڈالے کتنا ٹائم ہو رہا ڈال کے نام نہیں پوچھا میں عورت نے تعلیت مل رہا عورت اس کے مائکے کی طرف گئے سسرال کی طرف گئے کریم کی عورت اچھا اس کی تو عورت ہے کیوں تعلیم وجہ ڈالنے کی وجہ کو پاگل کرنے کے لیے اچھا اس کو پروفیسر کر کے پاگل کر کے ختم کرنے کا تھا سمے کی برکشی اڑا دیا تھا دیے اور اس کا کام نہ تھا اس کی روٹی روزگار سب چھین گیا ادھر ویسا ہو گیا کچھ کر رہا تھا اندر بیٹھ کے سارے بنتے کام آپ بگاڑا کیا کروں تیرا مرے والا انسان ہے کیا جنات کی نسل سے منہا خلقناکم فیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃً اخرى کون ہے مرے والی انسان کی نسل ہے جنات کی زور سے تیرے عورت نے تجھے کاٹی ہوئی تو تم لوگوں کو کاٹتے پھر کریں گا دوبارہ پریشان جا رہا ہوں اس پہ جادو اور کس کس نے چلا ہے نا
खाली वो औरत ने चली पूरा तबा बर्बाद करके रखी इसको। क्या नाम है इसका? अब्दुल खालिद। इसका नाम क्या है? करीम। करीम मोहम्मद। करीम मोहम्मद। करीम इसको राजू बोलते हैं। अच्छा, क्या काम करता था इन्हें? ईगा इसको बर्बाद करके इसको कचरे काम धंधे पे लगा दी, गड्ढे साफ करने लगाए। तो बात दोबारा दिखना नहीं मुझे, काट दूंगा। दवा भी बाहर निकाल के फेंकता हूँ मैं, तेरी दवा बहुत तेरे को खींच खींच के अंदर बुला रही बैठ के, तू जाने के बाद भी तो तेरी दवा भी निकालता हूँ तेरी। ठहर जा कमबख्त, दोबारा दिखना नहीं मुझे उसके आंग में। तोबा तोबा कर जल्दी बोल, तोबा तोबा जबान से बोल, हल्टा के बोल, हल्टा के कम वक्तों। तुम्हारे बाप की दुनिया है क्या? अल्लाह और उसके रसूल की दुनिया है, मनमाना करना नहीं। दोबारा मुझे दिखना नहीं उसकी आंग में। देखा कैसी ताकत दिया है अल्लाह ने, तो कलाम इलाही की ताकत है ये। चल तोबा कर जल्दी, जोर से बोल तोबा तोबा। ने तो आता तेरे बंद किता ले, तोबा दोनों भी वो ला तोबा। हाँ, तोबा। कोई इंसान को परेशान करेगा दोबारा? किसी को परेशान नहीं करना। नहीं चल जा बाहर, मेरे फौज में खड़े हो जा। चल मेरे पास गुलाम बन गया तू, आप मेरे पास का गुलाम है। तो जो भी काम दूंगा वो काम करना, जो भी मेरे बारे में बुरा सोचेगा जाके उसके दिमाग में खराब करके उसको मार देना, बिला वजह किसी को नहीं मारना, ठीक है? जो भी मेरे बारे में शरण रचने की कोशिश करे, कुछ भी करे, तो उन पे हमले करना। चल जा मेरे फौज में शामिल हो जा बाहर। चल कैमरे वाले इधर ला रहे मेरे तरफ। ये जो दास्तान है तो कोई तो भी खबरस्तान से उन्होंने ये पानी सुबह शाम उनके मुंह पे मारते रहना। हाँ उधर कैसे लो। और दूसरी बात कहाँ कर दुआ पाठ इधर, और ये पानी बढ़ाना पिलाना हर नमाज के बाद में सात सात बार अतल कुर्सी, सात सात बार चारों कुल पढ़ के इस पे दम कराते रहना, पिलाते रहना। ये जो दास्तान है ये कहीं का खुद ब खुद लगे वाला नहीं है, इसलिए पूरी दास्तान मैंने बयान कराया। और उसने बोला कि वो कहाँ से कोई खबरस्तान में से पकड़े थे उसको, हैदराबाद के और वहां से लाए और लाकर ये आंग में छोड़े, या जो भी दास्तान है एक्स वाई जेड। देखो इंसान कितना मजबूर हो जाता और कितना परेशान हो जाता, हर चीज तुम्हारे नजरों से दिख के आना जरूरी नहीं रहती। मैं तुम्हारे प्रैक्टिकल सामने दिखा रहा बोल के पता चल रहा। दुनिया में तुम जापान नहीं देखे तो क्या इसका मतलब जापान नहीं है क्या नक्शे में? तुम अमरीका को नहीं गए तो क्या अमरीका नहीं है क्या नक्शे में? हर चीज है कोई, तुम समझो मिसाल के तौर पर तुम दुबई को नहीं गए तो क्या दुबई नहीं है क्या नक्शे में? हर चीज है अपने अपने जगह पे, सब चीज मुकर्रर है और मौजूद है, मगर उसको जाके देखना भी पड़ेगा, क्योंकि तुमको टिकट खरीदना, जाना उतने दूर जाना, ट्रैवलिंग करना। तो जब तुम आपको दुबई दिखेगा, तुम यहाँ से बैठ के बोलेंगे नहीं हमने दुबई देखे थे, इसका मतलब दुबई नक्शे में है कि नहीं? तो ऐसा नहीं रहता, हर चीज है, मगर वो अपने जादू टोने, अमल अमलियात, गंदे बार, हर हर वो चीज है। पॉजिटिव निगेटिव ताकत है, पॉजिटिव ताकत है, सब है। निगेटिव ताकत है तुम्हारे परेशान करती, पॉजिटिव ताकत है तुम्हारे वो शक्ति है जो तुम्हारे से भी प्रोटेक्ट करती है, सबको भगा देती, हटा देती है। बहुत सारे बातें, बहुत सारे राज है। अचानक एक्सीडेंट कर देते, अचानक मार देते, अमल अम्लियात से अचानक बीमार कर देते, बीमारी पे लगा देते, कैंसर डाल देते, ब्लड ट्यूमर, बहुत सारे बीमारियां, बहुत सारे वार है। तुम बोलेंगे सडनली अब भी जादू बता दो, जादूगर को बोलेंगे तो वो जादूगर तुम्हारे ट्रिक बता सकता, जब का जब एक मिनट वो ट्रिक वाला जादूगर वो अलग रहता, और जो अमल अम्लियात वाला रहता, जो तंत्र मंत्र की क्रिया करने वाला रहता, उन्हें जाता शमशानों में, कब्रस्तानों में, अपना अपने टाइमिंग के हिसाब से पढ़ता, उसको दो तीन नमाज पढ़ने का टाइम लगता, पढ़ता पढ़ता फिर ऐसे वार मारता दन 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 की, फिर वार गए, क्योंकि बहुत बुरा तुम्हारा हाल कर देता वो। तुम्हारा दिल दिमाग पढ़ाई के अंदर नहीं लगने देता। तुम अगर स्टूडेंट है तो तुम अगर समझो बहुत बड़े तुम ऑफिसर से, तो तुम्हारा ड्यूटी के अंदर दिल दिमाग नहीं लगने देता। तुम कौन भी रहो, तुम क्या भी रहो, जादू टोना तुम्हारे सिर के ऊपर से जाता, क्योंकि वो किसी को नहीं बख्शता। वो सिर्फ तुम जिक्र अस्कार इबादत करेंगे, नेक बनेंगे, अल्लाह और ईश्वर की राह पे चलेंगे, रस्सी को उसकी मजबूती से थाम कर, तो तुम निगेटिव ताकतों से बचेंगे, क्योंकि पॉजिटिव ताकत तुम्हारी डायरेक्ट प्रोटेक्ट करेंगी। और तुम नहीं, हम नहीं मानते, ऐसा रहता क्या, ऐसा होता क्या,
किसी का कुछ नहीं जाता बेटा, जो ना मांगे सीख फिर वो दर दर मांगे भीख, हर किसी के दर पर जाके तुम्हारे फिर भीख मांगना पड़ेगा, राइट कर दो दुरुस्त कर दो, फिर कोई तुम्हारे दुरुस्त करने वाला नहीं मिलता, फिर कुछ नहीं। और ये जो बलाएं ये वबाएं ये, इससे अल्लाह की पनाह मांगो, अल्लाह तेरी पनाह में रख, बोलना ये जा शैतानों से, जादू टोनों से, वबाओं से, बला वतराओं से, अल्लाह तेरे वलियों के साये में रख, बोलना अल्लाह तेरे बुजुर्गान दीन कुतुब अब्दाल औलिया ये जितने भी इनके सायों में रख, अल्लाह इनके सायों के अंदर रख और हमको महफूज रख, हमारे दीन की, हमारे दुनिया की, हमारे आखिरत की हिफाजत कर अल्लाह। बोलकर अल्लाह से दुआ करो, तुम पर वार चल गए, तुम पर जादू टोना चल गया, तुम पर अमलियात चल गए, कोई बलाओं के हमले हो गए, तो फिर तुम ऐसे दर दरों पर जाते, तुम दर देखते भी नहीं, तुम ऐसे दर तक पहुंच जाते कि मुसलमान का नहीं जाते, तुम हिंदू का नहीं जाते, काफिर, इस दौरान में तुम्हारे से शिर्क हो जाता और वो शिर्क फिर तुम्हारे माफी नहीं है, सबकी माफी अल्लाह ने बोला अल्लाह शिर्क की माफी में करूंगा। शिर्क और ये बिद्दत चालों से बचो, क्योंकि शिर्क और ये बिद्दत नए नए जो फितने फसादा ये जो लेके आ रहे तुम नए नए दीन के अंदर, नए नए फिरके निकल रहे, नए नए बातें आ रहे, नए नए फितने आ रहे, वो किसी का फितना आ गया, वो बोलता कि मैं नौज अल्लाह अल्लाह माफ कर अस्तग़फिरुल्लाह, मैं मेहंदी हूँ, मेहंदी हूँ, अरे खैरू, अरे अक्ल से पैदल, मेहंदी अले सलाम को खुद नहीं मालूम रहेगा वो मेहंदी है, बोलकर मेहंदी जब आएंगे ना तो मेहंदी अले सलाम को भी खुद पता नहीं है कि वो मेहंदी है, मेहंदी अले सलाम को कब पता चलेगा उन्हों मेहंदी है, जब उनके हाथ पर लोग बैद ले लेंगे, उनके हाथ पर लोग बैद लेने के बाद में मक्का के अंदर जबरदस्ती उनके हाथ पर बैद लेंगे कि हजरत तुम ही मेहंदी है, तो उन्होंने बोलेंगे नहीं नहीं मैंने तुम्हारे अखलाक बहुत अच्छे, बोलकर उनके हाथ पर बैद लेंगे लोग, जब उनके हाथ पर बैद लेंगे तो लेने के बाद उस रात में अल्लाह एक ही रात में उनको सारा इल्म सिखा देगा, एक ही रात में उस रात में अल्लाह उनको बता देगा कि तुम ही मेहंदी हो, मेहंदी आले सलाम को भी खुद पता नहीं है मेहंदी है, तो तुम कहा के दावे कर रहे अखल के अंदर नालायको यहूदों के तलवे चाटने वालों कमबख्तों, तुम कह के मेहंदी, मेहंदी का नाम भी तुम्हारे को सूट नहीं होता, तुम मेहंदी बनने जा रहे, मेहंदी की धूल की बराबर भी नहीं कर सकते तुम इमाम मेहंदी अलैहि सलाम की, वो बच्चा इमाम मेहंदी वो है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे उस पर फख्र है और नाज है, उन्हें दुनिया में अदल इंसाफ भर देंगे, दुनिया जुल्म सितम से भर गाली देंगे तो हटा देंगे और दुनिया से, जैसा मैंने ये दौर चलाया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वैसा वो दौर इंसाफ का चलेगा इमाम मेहंदी, जो भी उनका छह साल का वक्फा रहेगा जो भी रहेगा, तो ये जो फितने ला रहे, जो फसाद ये जो तुम लेके आ रहे नए नए और अपने आप को बोले मेहंदी मेहंदी, 27 हुर्फ इल्म के बनाया अल्लाह ने, 27 हुर्फ इल्म के है, जिसमें से पूरे वर्ल्ड ने सिर्फ 2 हुर्फ इल्म के सीखे वाले, 2 हुर्फ सिर्फ, कितने ही उर्फ सीखे तुमने, 2 हुर्फ इल्म के सीख कर तुमने इतनी स्टडी कर लिए कि प्लेना बना दिए, जहाज जमीन खोद दे रहे, फाड़ दे रहे, आसमानों में चले जा रहे, दिल निकाल के दिल डाल दे रहे, दिमाग निकाल के दिमाग डाल दे रहे, इतनी टेक्नोलॉजियां, हर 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 चीज बढ़ गई तुम्हारी इल्म के वजह से, सिर्फ 2 इल्म हुर्फ के सीखे तुमने और अभी 25 हुर्फ इल्म के बाकी है सीखना, तो वो कोई भी नहीं सीखते, टोटल 27 हुर्फ इल्म के अल्लाह ने बनाया, एक ही रात में से अल्लाह 27 हुर्फ इल्म के इमाम मेहंदी अलैहि सलाम को पढ़ा देगा एक ही रात में से, ये है इमाम मेहंदी की खास बात, और उसी रात में उनको बता देगा कि तुम है इमाम मेहंदी, खुद इमाम मेहंदी को अखल से पैदल हो नहीं मालूम है कि उन्होंने इमाम मेहंदी है बोल के, उनके हाथ में बैद भी लेंगे तो उन्होंने बोलेंगे नहीं नहीं मैं थोड़ी इमाम मेहंदी हूँ, फिर अल्लाह बताएगा एक रात में से, फिर ऐसी सलाहियत देगा कि 27 हुर्फ इल्म के पढ़ा देगा, उसके बाद दुनिया की हर टेक्नोलॉजी वाले, हर स्टडी ग्रुप, हर स्टूडेंट उनके पास भागेगा, क्योंकि वो ऐसा आलिम रहेगा, वो ऐसा प्रोफेसर रहेगा इमाम मेहंदी अलैहि सलाम कि आप के पास जो भी सवाल लेकर लोग जाएंगे तो वो सवाल का जवाब आप ऐसे देंगे जैसा कि कोई बड़े से बड़ा प्रोफेसर भी नहीं दे सकता, हर स्टूडेंट उनसे, हर फील्ड का स्टूडेंट उनसे तसल्ली बख्श जवाब लेके बोलेगा कि हाँ ये प्रोफेसर हमने नहीं देखा ऐसा, इतना इल्म है इनको, इतनी स्टडी इनको, तो ये है इमाम मेहंदी अलैहि सलाम, और तुम्हारे को बेवकूफ़ बना रहे फितने फसादों में, और तुम क्या बोलते हो इतने बेवकूफ़ बन जा रहे कि जिसकी हद नहीं, समझो ईमान और दीन की राह तुम चल रहे, तो ईमान को अपने मजबूत रखो, ऐसे तरीके से मजबूत रखो ईमान को कि जिस तरीके से हथेली में, तुम बोले ना आखिरी जमाने में बुराई का हथेली में अंधार लेके चलने के बराबर रहेगा आलम, कहे पे चलना दीन पर, तो इसलिए दीन और सबसे पहले तुम हदीस और कुरान को ज्यादा से ज्यादा पढ़ो तो वो तुम्हारे गुमराह नहीं होने देंगे, तुम हदीस और कुरान की राह छोड़ देंगे तो ये नए नए जो फितने आ वाले मार्केट के अंदर ये तुमको अपने अंदर खींच लेंगे और खींच के तुम्हारा आखिरत दुनिया सब बर्बाद कर देंगे, समझ गए, कहने सुनने से ज्यादा अल्लाह सबको अमल करने की तौफीक दे, क्या होगा कहां से आए हाँ यहाँ कस क्या पहुंच गए तुम, क्या हुआ इधर देखो क्या नाम है, कहाँ से आए, हैदराबाद में कौन रहते, हैदराबाद में मैं शादी किया था, कब की बात है, अभी तुम्हारे आंग में कोई शय थी, उन्होंने सवाल जवाब करके गई,
इससे पहले कितने बार हाजिर हुआ? दिमाग खो गया था, पिलाने के लिए जा रहा था क्या दारू अंदर बैठ के? नशे पीछे करो मत, नशे के करीब भी जा रहा था मैं तुम्हारा को। दूसरी बात क्या बोलते तो, हेलो हाँ जल्दी बोलो क्या हुआ था? तलाक हो गया उससे मेरा। अभी कुछ याद है क्या हुआ तो? आधा घंटा हमारा खाली है, उनको याद नहीं। पेशेंट को असल में याद नहीं रहता क्या हुआ, उनको कुछ याद नहीं। बहुत सारे हाजरे ऐसे रहते कि जो 100% आते, जो पेशेंट कुछ याद नहीं, उनको इतना याद है अंदर आके बैठे बाद में क्या हुआ कुछ याद नहीं, वो आया सवाल जवाब करा चलेगा। और दूसरा रहता रूहानियत वाला वार, तो वो कैसा रहता 50% पेशेंट को याद रहता सब, उसका दिल दिमाग पकड़ के कोई बात कर रहा मगर उसको खुद पे कंट्रोल नहीं रहता। और एक रहता कि 100% तो इनको 100% वाला भी आके सवाल जवाबों के बाद जो भी है सामने पूरी दास्तान पूछाया, उनकी औरतों ने क्या तमाशे करे, किसने क्या करा, एक्स वाई जेड, आई डोंट नो अबाउट हुज दिस प्रोजेंस एंड क्या क्या दास्तान थी, मुझे तो कुछ पता नहीं मगर कौन थे वो लोग, मगर मैंने उनकी जबान ही पूछाया, सामने आ गया सब, तुम देख सकते एज इट इज जो भी है सामने। अल्लाह के फजल करम से अल्लाह के कलाम की ताकत है। जिक्र अस्कार इबादत ज्यादा से ज्यादा किया करो, एक बनो नेक बनो और कुरान और हदीस की रस्सी को मजबूती से थामो। ऐसा नहीं कि अल्लाह ने तुम्हारा कुरान दिया तो जूस दानों में और महराबों में उसको सजा के रखने के लिए नहीं दिया, कोई सी का इंतकाल होगा तो ही कुरान निकाल के पढ़ रहे हैं, बाद में उठा के रख दे रहे और फिर भूल जा रहे और दुनियादारी में लग जा रहे। गलत है, गलत है, गलत है। तुम्हारी दुनियादारी बर्बाद कर देंगे लोग अगर तुम कुरान की राह को छोड़ देंगे तो। कुरान और हदीस की राह को सब मजबूती से थाम लो, बुजुर्गाने दीन की दामनों को मजबूती से थाम लो तो दुनिया में तुम्हारा कोई भी बाल बाका नहीं कर सकता। तुम अगर मनमानी करेंगे, मैं हूं तो कोई नहीं बोलेंगे, पैसे का घमंड बताएंगे, अपने पावर का घमंड बताएंगे तो कोई चलता नहीं बेटे। शैतान जादू टोना जिन्नात ये चीजा किसी को नहीं गिनते, बरोबर घुसते बरोबर हमला करते। तुम्हारी लाख सिक्योरिटी रंदो, तुम्हारी लाख वो रंदो, तुम्हारे इंसानों से रोकेंगे जानवर से रोकेंगे, भला बत्तर से थोड़ी रोकेंगे, भला बत्तर सीधा आते सीधा। और दुनिया का वर्ल्ड का इतना बड़ा पॉपुलेशन है, वर्ल्ड का जितना भी पॉपुलेशन है उसमें से सिर्फ 6 या 3% जो है वो नास्तिक लोग है, वो ये बातों को नहीं मानते। तो वो क्या वो बहुत होशियार हो गए और बाकी का जितना पॉपुलेशन है वर्ल्ड का वो बेवकूफ हो गया? कैसा नहीं है? जब दुनिया की रचना रचे वाली, जब इंसान की रचना रचे वाली, इंसान पैदा होता कैसा पैदा होता, इंसान जानवर हर चीज, फिर उसको मृत्यु है, मरता होने कहां जाता, कोई तो दृष्टि के, कोई तो भी दुनिया के अंदर एक बड़ी शक्ति है जो ये सब कायनात को चला रही, उसका नाम अल्लाह और ईश्वर है। दुनिया उसकी है, पानी बरसाता आसमान से, जमीन से फसल उगाता, तुम्हारे को हर वो चीज, धूप से तुम्हारे को गर्मी देता, पानी से तुम्हारे को ठंड पहुंचाता, हर वो चीज छाऊ में तुम्हारे को राहत देता, धूप में तुम्हारे को तकलीफ होती है, जितने भी दास्तान है सब सुकून हंसी खुशी हर चीज तुम्हारे को दे, किसने दिया? अलग कौन है? कोई तो भी है जो पूरा कायनात का निजाम चला रहा। और तुम बोलेंगे कि हम मानते नहीं, तो बेटा किसका कुछ नहीं जाता, जो ना मांगे सीख, फिर वो दर दर जाके भीख मांगना पड़ता लोगों का। इसलिए अल्लाह कहने सुनने से ज्यादा सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, कोई भी दुआ याद करो, सूरह यासीन सुना करो, सूरह बकरा सुबह में बजाया करो, सूरह बकरा बोलकर यूट्यूब पर डालो आ जाएगा, वो आधा एक घंटा बजाना, उससे क्या होगा तुम्हारे यहाँ पर खैर और बरकत आएंगी, नहुसतियाँ दूर होंगे, बला बतराएं निगेटिव ताकतें भाग जाएंगे वहां से, पॉजिटिव शक्ति को जाएंगी, जो भी दास्तान है उस वजह से तुम्हारे पर रहमत बरसेंगे अल्लाह की। बहुत सारे बातें हैं, कहने सुनने से ज्यादा अल्लाह अमल करने की तौफीक दे। जिस पे बीतता उसको भी पता चलता, बाकी जिस दूसरे लोग तो ठंडी छांव में बैठ के मजे लेते, और जब फिर उन पे बीतती तो उनकी तौबा कबूल नहीं होती, फिर जब उन पे भी नाज़िल होता है अज़ाब, क्या बोलूं मैं, क्या बयान करूं तुम लोगों को, इंसान की जिंदगी बर्बाद कर देते, जाना ले लेते, बहुत गलत बात है, इसके करीब मत जाओ, जादू टोना बहुत खराब चीज है। कहने सुनने से ज्यादा अल्लाह सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। कहां से आए थे? मुंबई से। कैसा लग रहा तुम्हारे आंगन में कोई शय ही, और आके आधा घंटा बात करी उसने, अंदर मिला के क्या रवे में खिलाया बोल के बोला था उन्हें, अब क्या क्या दास्तान है देखो, दुआ पढ़ के खाना खाते जाना, कोई भी चीज दुआ पढ़ के खाना खाएंगे तो अल्लाह के हवाले अपने आप को कर दिए तुमने, और अल्लाह के हवाले कर दिए तो फिर तुम्हारे चलाए वाला भी कट जाता, जब
क्यों? क्योंकि तुमने सुपुर्द करे ना अल्लाह के, और तुम अल्लाह के हवाले नहीं करे खुद को और खा लिए, और बाद में तुम बोले अरे अब मैं दुआ पढ़ूंगा, तो बाद में कैसे दुआ को बोलूंगा? इसलिए पहले करते जाना हर चीज, तो फिर तुम्हारा महफूज रहता। मिसाल के तौर पर कोई तुम्हारा गोली मार रहा और तुम बुलेट प्रूफ, सम एग्जाम्पल, और तुम बुलेट प्रूफ जैकेट क्या बोलते, तो गोली चलने के बाद पहनी है तो क्या फायदा? पहले पहनना पड़ेगा ना, तो इसलिए दुआ पहले पढ़ते जाना, तो तुम्हारा को फिर कुछ असर नहीं होता इस चीजों का। चलो ठीक है, रोक दो।